સમાચારોમાં આગળ વાત કરીએ તો આગામી પાંચ દિવસને લઈને હવામાન વિભાગની આગાહી સામે આવી છે ગુજરાતમાં વેસ્ટર્ન ડિસ્ટર્બન્સ હોવાના કારણે આગામી દિવસોમાં ગુજરાતમાં વાતાવરણ સૂકું રહેશે તેમજ તાપમાનમાં બે થી ત્રણ ડિગ્રીનો ઘટાડો નોંધાઈ શકે છે એટલે કે આગામી બે દિવસ ગુજરાતમાં ઠંડીનો અનુભવ થશે તેમજ ઉત્તર પૂર્વના પવન પણ ફૂંકાશે પવન ગતિ પ્રતિ કલાકે વીસ થી ત્રીસ કિલોમીટરની ઝડપે રહેશે જે પવનમાં ઠંડીનો અનુભવ થશે आने वाले पाँच दिनों गुजरात पे मुख्य तौर पे मौसम जो है ड्राई बना रहेगा और न्यूनतम तापमान की बात करें तो न्यूनतम तापमान भी जो है मुख्य तौर पे जो है नोलार चेंज में बना रहेगा कल के लिए जो है न्यूनतम तापमान में जो है आ, कुछ गिरावट देखने को मिल सकती है कुछ हिस्सों में दो से तीन डिग्री की उसके बाद वो मोस्टली जो है कॉन्स्टेंट रहेगा अधिकतर गुजरात में अगले पाँच छः दिनों तक साथ ही अगर हम बात करें कोस्टल की तो कोस्टल में जो हवाएं जो हैं वो मुख्य तौर पे जो है उत्तर और उत्तर पश्चिम दिशा से उत्तर पूर्व दिशा से जो है चलेंगी जो इनकी स्पीड तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रहने की संभावना है साथ ही अगर हम बात करें लैंड एरिया की तो लैंड एरिया में हवाएँ जो है उत्तर पूर्व और पूर्वोत्तर दिशा से जो है चलेंगी और जिनकी हवाएँ जो है तीस किलोमीटर बीस से तीस के बीच में भी रहने की संभावना है कुछ हिस्सों साथ ही अगर हम बात करें पिछले 24 घंटों में न्यूनतम तापमान जो दर्ज किया गया है वो कैसा रहा है तो उसमें अगर हम बात करें अहमदाबाद की तो 18.4 डिग्री सेल्सियस गांधीनगर 17 डिग्री सेल्सियस और जो सबसे न्यूनतम तापमान है वो दिशा में जो है 15.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया राजकोट में पानी ने पारायण यथावत जोवामडी रही है हज तो उनाडा शुरुआत नहीं थी तेरे रुरा